हमें कोई तेज आवाज सुनाई देती है तो हम अपनी आंखें क्यों बंद कर लेते हैं? दरअसल पुराने जमाने में इंसान बहुत सेंसिटिव होते थे और तेज आवाज का मतलब था या तो हमला या पत्थर गिरने का खतरा। हमारी आंखें भी बहुत सेंसिटिव होती थी और उन्हें सबसे पहले सुरक्षा चाहिए होती थी। इसीलिए जब कोई जोरदार आवाज हमारे कानों में पहुंचती थी तो 3 से 8 मिलीसेकंड्स के अंदर ही हमारे दिमाग में एक खास न्यूरॉन्स का ग्रुप काम करता था जो हमारे दिमाग को बताते थे कि आंख बंद कर लो, यहाँ पर खतरा है, और बस हम आंख बंद कर लेते थे।